अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपकी बाइक साउंड सही ना दे रही हो, खुल के पहले जैसे आ रहा था, तो आपने क्या करना है, सिर्फ आपने 20 रुपये का खर्च करना है जिससे आपकी बाइक का साउंड परफेक्ट हो जाएगा। तो पहले आप आवाज़ सुने इसकी। अगर यहाँ से हाथ दें तब भी प्रेशर इसका लीक नहीं हो रहा, तो फिर इसका क्या मसला होगा जो कि इसका साउंड आगे फट फट की आवाज़ दे रहा है। तो अब आपने आवाज़ सुन ली है। अब मैं इसको जल्दी बना लूँ, बनाने के बाद दिखाता हूँ, साउंड भी सुनाता हूँ, फिर बताता भी हूँ कौन सा मैंने काम किया है। आप दोस्तों बनाने के बाद फिर आप आवाज़ चेक करें इसकी। आगे जो फट फट की आवाज़ आ रही थी ना, वो भी घूम आवाज़। अरे दोस्तों, मैंने ये काम किस तरह कैसे किया है, ये देखें। ये है वार्शल जो भी आपको 20 रुपये की मिलेगी। ये आपने बाइक में लगाना है। तो जल कैसे जाती है, थोड़ा सा नट ढीला होता है, आप बाइक चलाए रखते हैं, जिस वजह से यहाँ पे हेड में जलती है आग, जिस वजह से वार्शल अंदर से जल जाती है। जब नट भी फुल टाइट हो फिर भी यहाँ से प्रेशर लीक करेगी। अगर फुल वीडियो देखना चाहते हैं किस तरह खोलना है, फिटिंग करना है, दूसरी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देख लीजिएगा किस तरह आपने बनाना है। ये सिर्फ वीडियो आपको मोटिवेट करने के थी। आप इंजन का काम ना करें, किसी चीज़ का काम करें, पहले आप यही काम कर लें। उम्मीद है आपको अच्छे समझ आ गए। वीडियो को लाइक नहीं तो लाइक, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें बाइक की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। सर दोस्त मेरी शॉप का एड्रेस पूछ रहे होते हैं। मेरी शॉप का एड्रेस ज़िला डेरा गाजी खान, तहसील कोचुटा, जो मौजा विलेज है वो है गौसाबाद। अगर गूगल मैप पे भी आप सर्च करेंगे हसनैन ऑटो बाइक रिपेयरिंग, तो वहाँ पे भी आपको मेरी शॉप की लोकेशन मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, चैनल पर फर्स्ट बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।